गुड मॉर्निंग दोस्तों, मिनी ब्लॉग की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। सुबह की शुरुआत होती है आध्या को बाय करने के साथ और मैं अपनी बाइक में बांध लेता हूँ नए तसले, क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि मेरे तसले ख़राब हो गए हैं, तो मैंने मेले से ले लिए थे। और उसके बाद मैं चल जाता हूँ नदी में अपना टोकन कटवाया, टोकन कटवा के पहुँचता हूँ अपनी लोकेशन पे, गाड़ी भरवाता हूँ और गाड़ी भरवाने के बाद पहुँचता हूँ सीधे कांटे पे दोबारा से तुलवाने के लिए। तुलवाया और पहुँचा क्रेशर की लाइन में, तो मुझे कुछ खाने का मन कर रहा था, तो मैंने वहाँ से एक नट क्रैकर लिया, उसे खाया, गाड़ी खाली करी और घर पहुँचा। और वहाँ पहुँच के किया मैंने लंच। और उसके बाद दिन में मम्मी ने मुझे दिया, हमारे खेत में एक अमरूद लगा था बढ़िया सा, जो कि बहुत ही मीठा हो रहा था। और फिर रात को मैंने आमा को दिया खाना। मिलते हैं नेक्स्ट न्यू व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।